तो मैं ना अभी इसको यहाँ पर धोऊंगा, ठीक है। अभी पानी दे रहा हूँ मैं, ठीक है। मतलब कितना पानी देना पड़ेगा वो भी देखना पड़ेगा, ठीक है। कुछ कपड़े डाल दिया, कुछ रह गया, ज़्यादा नहीं डालेंगे नहीं। सो गाइस अभी सब कपड़े को धोला जा रहा है, पानी भी बहुत गंदा हो चुका है, ठीक है। सो हे गाइस बैक टू अनदर न्यू ब्लॉग वीडियो। और एक न्यू ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है गाइस। और गाइस आज जो ब्लॉग होने वाला है, ठीक है, मतलब कपड़ा धोने वाला, ठीक है। आज ब्लॉग होने वाला है कपड़ा धोने वाला, क्योंकि नानी मतलब बहुत कपड़ा धोने के लिए जा रहा था। तो मैंने सोचा क्यों घर पे मशीन है तो मशीन पे क्यों ना धोया जाए, ठीक है। तो आप लोग देखो इस ब्लॉग को, ठीक है। गाइस इतना सा कपड़ा था, ठीक है, मतलब धोने के लिए, देख सकते हो आप लोग इतना कपड़ा है। तो नानी अकेला वहाँ पर कब से धोएगा नल पर, ठीक है। तो इसीलिए हमारा जो मशीन है आप लोगों ने मेरे वीडियो में देख चुका होगा, तो मैंने इसको भी यहीं पर लगा दिया, क्योंकि यहाँ पर ये सही से फिट हो चुका है, ठीक है। और गाइस ये 5 स्टार का है, अगर आप लोग ज़्यादा यूज़ करना चाहते हो तो 5 स्टार का ले सकते हो। और गाइस यहाँ पर देख सकते हो बोर्ड भी लगा हुआ है, ठीक है। तो मैंने इसको डाल दिया और पानी यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो मतलब बेसिन था, ठीक है, तो उसी से मैंने इसको यहाँ पर जोड़ दिया, ठीक है। इसी यहाँ पर जोड़ दिया, इधर से पानी जा रहा है, ठीक है। और एंड गाइस मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ, नीचे देख सकते हो नीचे का जो पानी निकलेगा ना, तो बेसिन का जो जिधर से निकलता है उधर से निकल जाएगा। एंड इधर से मैंने इसको इधर से फिट कर दिया, बाकी इधर खोल के रख दिया अभी इसी वक्त, ठीक है। और एक दूसरा नया पप था उसको अभी यहाँ पर फिट कर दिया, क्योंकि बस कपड़ा धोने के लिए, बाद में फिर इसको हटा देंगे। तो मैं ना अभी इसको यहाँ पर धोऊंगा, ठीक है। अभी पानी दे रहा हूँ मैं, ठीक है। मतलब कितना पानी देना पड़ेगा वो भी देखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर भी लिखा रहता है, यहाँ पर देख सकती हो। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, यहाँ पर देख सबसे ऊपर है, सबसे ऊपर H है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा देख सकती हो M लिखा हुआ है, और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो L लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ पर L है, ठीक है। तो लो, मिडिल, हाई, आपने कितना पानी दे सकते हो। अगर पानी में कुछ कचरा वगैरह रहेगा तो इधर से इसको मतलब जाएगा तो नहीं, मतलब ये अटक जाएगा। और पानी भी बहुत ख़राब है और इसके अंदर बहुत सारे कुछ है, ठीक है। तो अभी पानी दे रहे हैं हम इसको, और क्या क्या यहाँ पर डालना मना है यहाँ पर भी देख सकते हो आप लोग पढ़ लो। और बाकी इतना सा पानी इससे होगा नहीं, उतना कपड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर भी पानी डाला जा रहा है, उसके बाद फिर सरफ देंगे हम इसको, ठीक है। और सुखाने का भी यहाँ पर है, मतलब हल्का फुल्का छोटा मोटा कपड़ा आप यहाँ पर सुखा सकते हो, ज़्यादा वजनदार कपड़ा यहाँ पर नहीं सूखेगा, ठीक है। सो अभी इसको हम चालू करते हैं। देख सकते हो गाइस इतना सा पानी डाला हुआ है, ठीक है। मुझे लगता है इतना पानी हो जाएगा, ठीक है। अभी सरफ डालेंगे। सो गाइस अभी हम दे रहे हैं शराब इसमें, ठीक है। शराब देना ही पड़ेगा, नहीं तो कैसे धुलेगा, ठीक है। तो अभी दे रहे हैं शराब आइडिया से, ठीक है। मतलब जितना कपड़ा होगा उतना शराब डालेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो मैं 3-4 मुठ दे देता हूँ, ठीक है। 2 दे दिया, ये तीसरा और ये चौथा, ठीक है। तो मैंने चौथा बार दे दिया, ठीक है। अब देखा जाएगा, बाकी इसमें शराब भी बहुत लगेगा गाइस, ठीक है। हमने तो शराब दे दिया, अब शराब को थोड़ा फिटने देंगे, ठीक है। मतलब अच्छी तरीके से शराब ये हो जाएगा, और उसके बाद फिर इसमें हम कपड़ा डालेंगे। तो गाइस अब हम दे रहे हैं लाइट को, ठीक है। मतलब मुझे लगता है लाइट चला गया अंदर, ठीक है। और ये जो शराब है ये अंदर है भी, तो इसको अच्छी तरीके से फिर शराब को देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये है एक बटन का ढक्कन, ठीक है। और ये दोनों ढक्कन है। अगर गाइस ये चलेगा ना तो इसको ढक्कन को उठा दूंगा ना, तो फिर ये चलेगा नहीं, ये बंद हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको उठाऊंगा तो ये चलता रहेगा। बाकी जो ऊपर का जो कलर है ना गाइस, मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा है, बहुत, और मम्मी को भी बहुत पसंद आया ये वाला कलर, ठीक है। तो MC कोई का प्रोडक्ट है, ठीक है। तो मैंने इसका वीडियो में दे चुका हूँ, तो इसको जो मैं अनबॉक्सिंग किया था उसका वीडियो में दे चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक इस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर टोटल बटन है 5। मैं एक बार और बता देता हूँ। पहले वाला बटन है जब आप पानी इधर से लेगो, कितना पानी लेना पड़ेगा आप लोगों को वो, ठीक है। और दूसरे बटन है बिल, आप टाइमर भी लगा सकते हो कितने टाइम तक ये चलेगा। और तीसरा जो बटन है तीसरे वाला है, तो मैंने तीसरे वाले को चालू किया लेकिन ये चला नहीं, ठीक है। तो देख सकते हो तीसरे वाले को चालू किया किंतु चला नहीं, ठीक है। तो इसके साथ भी मुझे टाइमर लगाना पड़ेगा। तो मैं अभी जो मुझे कपड़ा तो डाला नहीं मैंने, तो मैं सिर्फ 5 मिनट का दे देता हूँ, ठीक है। तो देख सकते हो अब ये गाइस ये चल रहा है, ठीक है। मैंने 5 मिनट का दे दिया बस, ठीक है। मतलब जो गाइस है एक तो ये इस तरफ से घूमेगा, दूसरी बार फिर इस तरफ से घूमेगा। तो देखो गाइस इस तरफ से घूम रहा है, ठीक है। अब देखो शराब भी अच्छी तरीके से फैल चुका है, ठीक है। अब हम इसमें कपड़ा डाल सकते हैं। तो पहले बंद करते हैं हम इसको, ठीक है। उसके बाद हम इसको डालेंगे अब कपड़ा।
सो गाइस अभी हम डाल रहे हैं कपड़ा, ठीक है। तो ये देख सकते हो कुछ जो सीतान है उसका कुछ कपड़ा है, ठीक है। तो इसको हम डाल रहे हैं 2 5 7 कुछ कपड़े डाल दिया, कुछ रह गया, ज़्यादा नहीं डालेंगे नहीं तो सब एक ही बार में लपेट लेगा, ठीक है। बाद में फट फूट सकता है, अभी फट जाएगा, ठीक है। तो अभी चालू करते हैं हम इसको। और ये है बाहर पानी जाने वाला चौथा वाला, तीसरा वाला इसका लाइन चला गया, बस टाइमर लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम इसे कर देते हैं 10 मिनट, ठीक है। 10 मिनट तक तो अच्छे तरीके से हो ही जाएगा मुझे लगता है। तो चलो कोई नहीं, 15 मिनट तक कर देते हैं। तो 15 मिनट तक मैंने कर दिया है, देख सकते हो। और चल रहा है अंदर, पूरा धुलाई चल रहा है अंदर। अगर खोल के रखूँगा तो पानी बाहर भी आ सकता है, क्योंकि ये हिल रहा है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके। तो ये चल रहा है अभी। और पानी भी देख सकते हो कितना काला हो गया, ठीक है। तो अभी चलने देते हैं इसे 15 मिनट तक, ठीक है। तो देखो नानी, मैं कहना चाहता हूँ अब 2026 आ चुका है, ठीक है। ज़माना बदल रहा है, ठीक है। अब आपको और नल में कपड़ा नहीं धोना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं दिखाता हूँ नानी को। अब 2026 आ चुका है, ज़माना बदल चुका है, ठीक है। तो अब आपको नल में कपड़ा नहीं धोना पड़ेगा। तो देखिए नानी मशीन आ चुका है, यहाँ पर देखो कपड़ा धुल रहा है, ठीक है। गोल गोल करके घूम रहे, कपड़ा धुल रहा है, ठीक है। और अब आपको नल में कपड़ा नहीं धोने का, बस यहाँ से निकाल कर इसको पानी से धोकर सुखाने के लिए दे दो, ठीक है। तो गाइस नानी को हिंदी नहीं आता, ठीक है। तो मैं नानी को बता देता हूँ, मैं बंगला भी बोल सकता हूँ, ठीक है। एंड गाइस मैं बंगाली हूँ, ठीक है। तो मैं आप लोग के खातिर हिंदी में बात करता हूँ, तो आप लोग समझ में आएंगे, क्योंकि मैं ही बस हिंदी में बात करता हूँ, बट इन लोग हिंदी में नहीं बात करता, ठीक है। तो नानी को मैं दिखाता हूँ कपड़ा ऐसे धुला जाता है। आपको और कपड़ा नहीं धुलना पड़ेगा। बाकी जो और भी कुछ है वो जो सब ये सब नहीं धुलेगा यहाँ पर, ठीक है। वो सब नल में धो सकता है, ठीक है। तो मैं नानी को दिखा रहा हूँ। तो गाइस मैं यहाँ पर एक बार डाल चुका हूँ छोटा छोटा कपड़ा सब, और बाकी एक बार और भी है, यहाँ 2-3 कपड़ा और है, ठीक है। तो इसको बाद में डालेंगे। A few minutes later. तो देखा आप लोगों ने गाइस, 15 मिनट पूरा होने के बाद ऐसे ही ये कुछ आवाज़ करता है, ठीक है। और ये इसका 15 मिनट पूरा हो चुका है, ठीक है। ये कपड़ा धुल चुका है, ठीक है। ये कपड़ा धुल चुका है। अब इसको निकाल कर आप नल में ले जाके धो लो। और गाइस ये सब अब धुलेगा ज़्यादा के। सो गाइस अभी हम इस कपड़े को डालेंगे, तो ऐसे अभी दूसरी तरह से इस कपड़े को भी धुलेंगे, ठीक है। सो गाइस अभी सब कपड़े को धुला जा रहा है। पानी भी बहुत गंदा हो चुका है, ठीक है। तो 2 बार कपड़े को धुलकर आप पानी को चेंज कर सकते हो। अगर पानी ज़्यादा काला है तो आप लोग चेंज कर सकते हो, ठीक है, पानी को। तो ये ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करो। आई होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो ऐसे ही ब्लॉग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए, ठीक है। और लाइफ टाइम का ब्लॉग मैं इस चैनल पर डालता रहूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है। तो इस चैनल के साथ जुड़ जाइए, ठीक है। सो गाइस आप लोगों से एक रिक्वेस्ट होगा, इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना, ठीक है। और आपके घर में भी ऐसा अगर वॉशिंग मशीन है तो कमेंट करना, ठीक है। तो इस तरह से आप भी धो सकते हो। अगर आप लोग नए हो, इसको कैसे मतलब चलाना है, तो मेरे पहले वाले ब्लॉग जाके देख सकते हो। तो उस ब्लॉग का लिंक इस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग जाके देख सकते हो। तो गाइस मिलते हैं और एक नए ब्लॉग के साथ। बाय बाय, लव यू, टेक केयर एंड थैंक फॉर वॉचिंग।